हेलो सोफिया से कृपया करके अपनी फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। सोफिया से आपके चाहने वाले, आपके फैन फॉलोइंग आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो ओनली 1 मिनट का समय निकाल ले और बात कर लीजिए। आपसे अर्जेंट बात करना चाहते हैं, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए सोफिया से। हेलो सोफिया से आप क्या कर रहे हो? कृपया करके फ़ोन उठा लो और बात कर लो, वरना फ़ोन कट जाएगा। किसी को पर्सनल बात करना है, अर्जेंट बात करना है, सो प्लीज़ पिकअप द कॉल।